हाँ जी, थोड़े सारियां दा बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube चैनल ते। मैंनू पूरी उम्मीद है कि तुसी सारे ठीक होवोंगे। अज दी वीडियो लई ना मैं काफ़ी कन्फ्यूज सीगी, मैं वीडियो शुरू किदां करां, किसे बाबे तो शुरू करां जां किसे न्याणे तो जां सियाणे तो। पर फिर मैं सोचा चलो बाबे तो ही शुरू कर लैने आं। तू हमारे दरबार में ही रहेगी, जिम्मेवारी सब जिम्मेवारी पूरे करवा दूंगी, तू मेरे दरबार की सेवक बन के रहेगी। मेरे दरबार में तुझे चुना गया, मैं बहुत खुश, तेरा बुढ़ापा मेरे दरबार में। देखे किन्ना सोहना तरीका है प्रपोज करन दा। जे उदा कोई बंदा किसे जनानी नूं कहे ना कि साडे घर आके रह ला, कदी ना जनानी रवे। हुण ओह बाबा आ, हुण ओह कहिंदा पिया तां जनानी कहिंदी कोई चक्कर नहीं, मैं सारी उम्र इत्थे कढूंगी। सेम बाबा जी, सेम स्टोरी है मेरी भी, मैं तो आप कली हाँ बिल्कुल। पर बाबा जी ने जिदा हाथ जोड़े से मैनू लगा सी कोई धार्मिक गीत गाउण लगे आ। बंद कर ला पटारियां दे विच नी, ओह ज़ुल्फ़ां दे नाग सानू डंग देणगे। ओ कमाल दी, कम ऑन बेबी स्टॉप इट नाउ। खुशी तुम्हारी है जब इसी में, तो हम भी आंसू छुपा ही लेंगे। बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, रहने दो। यार आंटी अंकलों के इदा के पता नहीं किहड़े चा सीगे, जिहड़े जवानी तो लैके बुढ़ापे तक मुक्कण च ही नहीं आउंदे हैगे, ते इक असी आ जिहड़े साढ़े जवानी च सारे चा मरे पए आ। मेरे हिसाब नाल आंटी ने गोडे नवें पवाए। आंटी चेक करदी आ भी, कम भी करदे सही, गोडे मुड़दे मुड़दे भी है कि नहीं। चलो इधर तो अलावा ना तुसी सारे ने कदे ना कदे यूट्यूब दे उपर जां इंस्टाग्राम दे उपर इदां दी कोई वीडियो देखी होनी जिहदे विच ना पहला ब्यूटी पार्लर वालियां इदां दी कुड़ी दा मेकअप करदियां, मतलब जिहड़ी ज़्यादा सोहनी नहीं हुंदी हैगी है ना सीधे शब्दां दे विच, ते बाद विच उहदा मेकअप करके उहनूं बहुत सोहना बना दिंदे आ। फिर लोग थले लिखते भी है ना कमेंटां दे विच कि फेक आ, इह गलत आ, है ना, इह धोखा आ। बिल्कुल मेरे हिसाब दे नाल ना बिल्कुल धोखा आ, जदों तुसी अपना सिर्फ मेकअप वाला फेस किसी नूं दिखाने आ ना, जब तुसी इदां दी कोई फोटो खिंचदे मेकअप दे नाल फिल्टर ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਅਸਲੀ ਚਿਹਰਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹੈਗੇ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਾਉਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਇੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵਿਆਹ ਕਰਾਉਂਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਇਹ ਵਾਕਈ ਧੋਖਾ ਆ। ਤੁਹਾਡਾ ਅਸਲੀ ਚਿਹਰਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੇਕਅਪ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵਾਕਈ ਧੋਖਾ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ। ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਹਰ ਬੰਦਾ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਸੋਚਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸੋਹਣਾ ਹੋਵਾਂ, ਮਤਲਬ ਰੰਗ ਮੇਰਾ ਸਾਫ਼ ਹੋਵੇ, ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੀ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਕਿ ਬੰਦੇ ਦਾ ਰੰਗ ਗੋਰਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆ, ਅਤੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਵੀ ਉਡਾਉਂਦੇ ਆ, ਬੋਡੀ ਸ਼ੇਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਕਿੰਨਾ ਵੀ ਕਹਿਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਨਹੀਂ ਉਡਾਇਆ, ਪਰ ਕਦੀ ਨਾ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਅਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਇਆ ਹੁੰਦਾ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੰਦਾ ਜਾਣੇ ਅਣਜਾਣੇ 'ਚ ਹੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਹੈ ਨਾ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਜਾਣ ਕੇ ਹਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ। ਇੱਦਾਂ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਦੀ ਸੀਗੀ ਮਿਸਟਰ ਬਾਵੇ ਦੀ, ਆ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਹੋਈ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਅਚਾਨਕ ਹੀ ਇੱਦਾਂ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ, ਯਾਰ ਇਹਦਾ ਨੱਕ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਆ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਾਹੁੰਦੀ, ਪਰ ਉਦਾਂ ਇੱਕ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫੀਲ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਕਿ ਤੇਰੇ 'ਚ ਆਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਤੇਰੇ 'ਚ ਆਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਫਿਰ ਲੋਕ ਇਨਸਿਕਿਉਰ ਹੋ ਕੇ ਨਾ ਕਿੰਨੇ ਪੰਗੇ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਯੂਟਿਊਬ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆਹ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀ ਸੀਗੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕੁੜੀ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਆ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ, ਹੈ ਨਾ, ਕਾਹਦੇ ਲਈ, ਸਿਰਫ ਸੋਹਣੇ ਹੋਣ ਦੇ ਲਈ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਵਾਕਈ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਲੱਗਾ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਵੀ ਇਨਸਿਕਿਉਰ ਫੀਲ ਨਾ ਕਰਾਓ, ਹੈ ਨਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਕਿ ਲੋਕ ਯਾਰ ਦੇਖ ਕੇ ਮਨ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦੇ ਦਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੋਚ ਸਕਦੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ। ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਥਾ, ਨੋ ਡਾਊਟ, ਬਟ ਫਾਈਨਲੀ ਮੈਨੇ ਮਨ ਬਣਾ ਲਿਆ ਥਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ PRP ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੈ। 45 ਮਿੰਟਸ ਮੇਰੇ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਿੰਗ ਕਰੀਮ ਲੱਗੀ ਐਂਡ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰਾ ਬਲੱਡ ਸੈਂਪਲ ਲਿਆ ਗਿਆ ਜੋ ਕਿ ਅਰਾਊਂਡ 10 ml ਥਾ, ਮੇਰੇ ਫੇਸ ਔਰ ਹੇਅਰ ਦੋਨੋਂ ਕੀ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਕਹਿ ਦੇਵੇ ਨਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋਈ ਨੂੰ ਕਿ ਬਲੱਡ ਲੈਣਾ ਆ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਪਰ ਇੱਦਾਂ ਯਾਰ ਸ਼ੌਂਕ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੌਣ ਸੂਈਆਂ ਚਬਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਕਿੰਨਾ ਸਕੇਰੀ ਅਤੇ ਕਰੀਪੀ ਲੱਗਦਾ ਆ, ਵਾਕਈ ਬਹੁਤ ਸਕੇਰੀ ਲੱਗਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਐਂਡ ਤੱਕ ਦੇਖੋਗੇ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੁਣਚੁਣੀ ਆਉਣ ਲੱਗ ਜਾਣੀਆਂ ਆ। ਕਾਫੀ ਡਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਥਾ, ਬਟ PRP ਕਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਗਾਈਸ, ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ, ਰਿਮੂਵ ਹੋ ਜਾਤੇ, ਪਿਗਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਰਿਮੂਵ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸਾ ਗਲੋ ਆਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਹੇਅਰ ਮੈਨੇ ਇਸ ਲਈ ਕਰਵਾਈ ਜਹਾਂ ਪੇ ਵੋ ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਪੈਚ ਹੈ, ਵਹਾਂ ਪੇ ਹੇਅਰ ਗਰੋਥ ਵਾਪਸ ਆਉਣਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ। ਦੈਨ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਮੈਨੇ ਮੀਜ਼ੋ ਵੀ ਕਰਵਾਈ ਥੀ, ਸਾਥ ਮੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਗਲੋ ਆਇਆ, ਬਚਾ ਹੁਆ ਜਿਤਨਾ ਬਲੱਡ ਥਾ ਵੋ ਸਾਰਾ ਮੇਰੇ ਫੇਸ ਪੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਆ ਗਿਆ। ਇਟਸ ਰੀਅਲੀ ਗੁੱਡ ਐਂਡ ਅ ਸੇਫ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਫੋਰ ਆਲ ਆਫ ਯੂ। ਸੋ ਇਹ ਮੇਰਾ ਆਫਟਰ 2 ਡੇਜ਼ ਕਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਥਾ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਸਾ ਗਲੋ ਆ ਰਿਹਾ ਥਾ ਫੇਸ ਪੇ ਵਿਦਾਊਟ ਐਨੀ ਫਿਲਟਰ ਹੈ। ਸੋ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਟਰਾਈ ਦਿਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ। ਠੀਕ ਆ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਇੱਕਦਮ ਗਲੋ ਆਉਂਦਾ ਹੋਣਾ ਆ, ਪਰ ਕੁਛ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਸਕਿਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅਵੋਇਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ। ਫੇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬਲੱਡ ਲਾਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜਾ ਗਲੋ ਆਉਂਦਾ ਆ,
इधर तो स्किन के थले भी ब्लड आकिन के थलो ब्लड कट के तुम स्किन के उपर मलना शुरू कर दो, कोई सेंस बनी इस गल की? कल को बंदा उठ के कहूगा कि जरा स्किन के थले फैट आ वह मूँह से मलने के नाल ज़्यादा ग्लो आऊगा, कोई सेंस बनी इस गल की? वैसे तो यह ब्लॉगिंग करते हैं डेली, अपने छोटे छोटे ब्लॉग पाते होंगे शॉर्ट्स के भी, तो बड़े ब्लॉग भी पाते अपने चैनल के उपर। तो इन्हों का मैं एक होर ब्लॉग देखा सी, अज मैं जाना सी पेंट, लास्ट मिनट प्लान बनया इसलिए हल्का फुल्का जहा मेकअप करके ऑल सैट, उतें ना कोई आई डोंट नो की फंक्शन सी बट जाना सी। यार सीरियसली तेन पता नहीं सीगा तू केड़े फंक्शन ते चलनी है, एदा कदी हुंदा या? ते उत्थे जाके तू वधाइयां कदियां देणियां सीगे, उन्हां दे मुंडा होया सी, उन्हां दे व्याह सीगा, ते की प्रोग्राम सीगा, की कहना सी उत्थे जाके? इन्नी यार एक्टिंग करदे आ ना लोकी, यार बिजी तो असं भी बहुत रहने हैं पर इन्ना भी नहीं दिमाग सौंदा है कि पता ही नहीं आले दुआले की हुंदा, उदे मूँह चक्के तुर पैने हर जगह। तो उपरों तुम देखोगे ना ये जनानी ने इन्ने महंगे महंगे हाफ फेशियल जे कराई आने, इदा के ट्रीटमेंट जे कराई आने अपने कदे घर वाले दे घर तक, कदे आप कर लिया, कदे कुछ कदे कुछ ना। पर जो तुम यदि रूटीन देखोगे ना, जिन्ने भी मैं ब्लॉग देखे आ, मैं इनू बाहर ही खाँदी देखिया रेस्टोरेंटा दे विच जां इदा कुछ, इन्हां नू मैं कदी भी घर खाँदे नहीं देखिया हैगा। इहदी डाइट इन्नी खराब आ, फिर बंदा कहिंदा फेस ही खराब होने तुहाडे। चलो छड्डो इहनू, इहदे तों इलावा हुण आपां गल करदे आ मिस्टर बावा दी। मिस्टर बावा ने जदों देखिया ना दीप मठाड़ू ने अपनी घरवाली नूं गड्डी सिखाई आ, फिर उहनूं लगा कि मैं भी सिखावां, है ना, मैनूं भी किसे तरीके नाल व्यू आ जूगे। सिद्धी जान दे रे, ब्रेक ते पैर रख, बस तू रेस नहीं देनी, मैं तुहानूं तैनूं बड़ा शौक रेस देंदा, दस मैं इधर कर, मेरे वाला स्टेयर नहीं देख किधर हुंदा सिद्धा। यार ये बंदा बोलता किदा ना अपनी घरवाली नूं, मैनूं कोई हैदा कहे ना मैनूं तो उस टाइम कराई आ जांदी आ, मैं फिर चुप नहीं करदी हुंदी। हाई ने अपनी घरवाली नूं की कहा, भैन जी? यार इन्हें कटिया भी नहीं, जो गलती ना मुँह चो निकल गया, या किदा बंदा है ब्लॉग पा दिंदा है ना, ना उन्हें देखता ना सुनता कुछ भी। यार भैन जी की जाना अपनी घरवाली नूं, दस तो सही, उदा पागल बंदा है। मैं कले मिस्टर बाबा नूं कही जांदी आ, मिसिज बाबा नूं कहड़ा बोलना आउंदा आ, वह निका जिहा न्याणा जिहनूं टुट टुट के पैण लगी आ। बाद विच सारे जणे इदां हसण लग गए जिदां पता नहीं किन्नी क बहादुरी वाली गल कहती हुंदी आ, किन्ना क फनी जोक मार दिता हुंदा आ। देखना दीप मठाड़ू जिदा अपने घरवाली नूं गड्डी सिखाउण लगा सीगा मेन रोड दे उपर, ते इन्हां ने अपना जवाक विच बिठाया, है ना, वी जदों नूं चलाउणी नहीं आउंदी हैगी, तुसीं न्याणा कदे विच बिठाया? इह न्याणियां दी सेफ्टी लई जां दूजे बंदे दी सेफ्टी लई बिलकुल नहीं सोचदे हैगे ना, वाकई इन्हां दे दिमाग है नहीं गे। एक ना मिस्टर बाबा ने पोस्ट पाई सीगी इंस्टाग्राम दे उपर, जिहदे विच पैसे मंगदे आ लोकां तों, इदां इन्हां नूं कोई पुछे तुसीं इदां सोहणे लगदे आ पैसे मंगदे, काम काते नहीं करदे, कोई कोई काम करो, अपना गुजारा करो, है ना, वधिया है। दे मैनूं काम तो याद आया, दीप मठाड़ू का मैं एक ब्लॉग देखिया जिहदे विच संदीप ना कुड़ी नूं सलाउण लगी सीगी, ते इन्नी जोर जोर नाल थापड़दी सीगी, इदां न्याणा सौ जाऊगा? जां उहनूं नींद नहीं आई तो जिन्ना मर्जी थापड़ लो किदां सौंगी इदां? पता नहीं यार दिमाग नहीं काम करदे हैगे इन्हां दे, मैं तां सच्ची हैरान हाँ, पता नहीं किदां न्याणे पालदे आ इह अपने। दीप मठाड़ू की घरवाली भी उदा उतो मेकअप जिन्ना मर्जी करा लो, वह सारा करके दस दू कि मेकअप इदा करना आ, भी थोड़ा न्याणा आ उहदे बारे माड़ा मोटा रिसर्च कर ला, है ना, भी न्याणा किदा सही तरीके नाल पालीदा आ, कोई किताब पढ़ ला, कोई गूगल के उपर पढ़ ला, जां कोई यूट्यूब ते देख ला वीडियो, है ना, जिन्ना तैनूं पता लगे भी किहड़ियां चीज़ां करनियां किहड़ियां नहीं करनियां, इह तां कॉमन सेंस आ। होर भी कोई काम करते हैं गूगल पर देखते हैं, आप सारे जने यूट्यूब पर देख ही लें हर चीज़, ना ये बारे भी माड़ा मोटा पढ़ लो, उन्होंने न्याणे चंगी तरह पाल लो। संदीप जो अपने भरा दे रखड़ी बन्नन गई सी ना, उत्थे बहुत खुश सीगी, तो जो वापस आई अपने सहुरे फिर मूँह उतरिया उतरिया सीगा, मैनू भी इदा लगा सी, पर हुण कमेंट भी इहदे इन्ने आउंदे आ ना ब्लॉग के उपर, हर ब्लॉग के उपर यही कमेंट होंदे आ कि संदीप का मूँह काते बनिया रहिंदा आ, इह खुश काते नहीं हुंदी हैगी कदे भी। दीप मठाड़ू ने एक कमेंट दा रिप्लाई भी किया सीगा कि इहनूं बुखार चढ़िया आ, ते पर लोकां नूं समझ लग जांदी आ कि संदीप खुश नहीं हैगी, उह थोड़ी कुट्टी कुट्टी रहिंदी आ ना इहनां दे घर जदों आउंदी आ। तो चलो आप भी इतने वीडियो का एंड करते हैं, मिलते हैं नैक्सट वीडियो के, जो थोड़ा मेरी वीडियो वधिया लगी लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दियो, तो जो तुम मैं इंस्टाग्राम के उपर फॉलो करना चाहते हो उत्थे जाके तुम मैं फॉलो कर सकते, मेरी आईडी उपर मैनशन आ, तो मेरी पूरी वीडियो देखने लिए थैंक यू सो मच, ओके बाय।